सरकार पलट गई, लोगों ने इनको नकारा करके एक तरफ बिठा दिया है ना आज इनको ये चिंता होने लगी सो मैं आपके माध्यम से उनको एक सजेशन देना चाहता हूं समीशन देना चाहता हूं कि मजीठिया जी आप आ, मतलब के थोड़ा अच्छे तरीके से ना पहले इस पे वर्कआउट किया कीजिए पंजाब के मुद्दों पे बात कीजिए किसी के साथ निजी पर्सनल जो राजनीति करने की जो आपने ये पिर्थ डाली हुई है ना ये अच्छी नहीं होती राजनीति जो होनी चाहिए वो हमेशा ही जो है वो एक पॉजिटिव राजनीति होनी चाहिए मुद्दों की राजनीति होनी साहब बड़े तंदुरुस्त हैं जी बहुत अच्छे हैं सीएम साहब की ए, ए, इस समय कोई ऐसी मतलब मेरी अभी जो सुबह बात हुई थी इज फिट एंड फाइन और बहुत जल्दी सीएम साहब हमारे बीच होंगे मजीठिया साहब को पंजाब की फिक्र होनी चाहिए दूसरी बात यह है कि जब उनके पास ताकत थी जब उनके पास पावर थी जब पूरे पूरा परिवार उनका मंत्रिमंडल में था जब उनके जो जीजा जी के पिताजी मुख्यमंत्री थे जीजा जी उनके डिप्टी मुख्यमंत्री थे खुद भी वो मंत्री थे जीजा जी के जीजा जी भी मंत्री थे जब पूरा परिवार ही मंत्रिमंडल में था उस समय तो इनको पंजाब की चिंता नहीं नजर आई उस समय तो सिर्फ अपनी चिंता नजर आ रही थी उस समय इन्होंने पूरा जो रिश्वतखोरी थी उस पे दम दे के रखा उस समय इन्होंने जो बस माफिया था ट्रांसपोर्ट माफिया था उस पे पूरा एकदम से लगा के रखा है ना आज जब सरकार पलट गई लोगों ने इनको नकारा करके एक तरफ बिठा दिया है ना आज इनको ये चिंता होने लगी सो मैं आपके माध्यम से उनको एक सजेशन देना चाहता हूं समीशन देना चाहता हूँ कि मजीठिया जी आप आ, मतलब के थोड़ा अच्छे तरीके से ना पहले इस पे वर्कआउट किया कीजिए पंजाब के मुद्दों पे बात कीजिए किसी के साथ निजी पर्सनल जो राजनीति करने की जो आपने ये पिर्थ डाली हुई है ना ये अच्छी नहीं होती राजनीति जो होनी चाहिए वो हमेशा ही जो है वो एक पॉजिटिव राजनीति होनी चाहिए मुद्दों की राजनीति होनी चाहिए